अस्सलाम वालेकुम टू माय लवली यूट्यूब व्यूवर्स एंड माय लवली सब्सक्राइबर्स। सो फ्रेंड्स, आज हम अपनी किचन में बनाने जा रहे हैं चिकन सूप की रेसिपी, जो बहुत ही डिलीशियस, टेस्टी और यमी होता है। नज़ले ज़ुकाम में भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। और इस टाइम सर्दियाँ चल रही हैं, तो शाम की चाय की जगह हम सूप भी ले सकते हैं और हमारी इम्यूनिटी को भी ये बहुत स्ट्रॉन्ग करता है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको झट से बनाना शुरू करते हैं। बहुत ही सिंपल, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। तो ये ले लिया है मैंने बोनलेस चिकन 300 ग्राम। बॉईल करने के बाद जब हम इसको श्रेड करेंगे तब इसकी सारी हड्डियां निकाल देंगे। तो आप देख सकते हैं, जरूरी नहीं है कि आप भी बोनलेस चिकन लें, आप बोन वाला भी ले सकते हैं, क्योंकि हमने इसे जब टेंडर करेंगे उसके बाद हमने इसको श्रेड ही करना है, क्योंकि हड्डियों से अलग ही करना है। तो इसमें डाल दिया मैंने 1 से 1.5 लीटर पानी फ्रेंड्स, क्योंकि सूप में पानी ज्यादा चाहिए होता है। और डाल दिया 1 टीस्पून नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें और लगा देंगे लिड। और लिड लगाने के बाद हमने इसमें 2 से 3 प्रेशर आने देने, यानी कि विसिल आने देनी है। और विसिल आने के बाद हमने इसे अपने प्रेशर में ही छोड़ देना है। आप देख सकते हैं, वैसे तो चिकन बहुत जल्दी से टेंडर हो जाता है, बट हमने इसे ऐसा करना है कि हम जरा सा हाथ लगाएं। देख सकते हैं फ्रेंड्स कि हाथ लगाते ही ये फौरन से श्रेड हो रहा है, यानी कि एक एक जो पीसेस है, सेल्स है, वो अच्छे से श्रेड हो रहा है। चलिए इस चिकन को हम निकाल लेते हैं एक अलग प्लेट में, कि ये टेंडर हो चुका है। तो हमने इसे श्रेड करना है। और ये जो चिकन स्टॉक है, यानी कि चिकन का जो पानी है, ये बन चुका है अब चिकन स्टॉक। इसको हम यूज करेंगे सूप में। तो हम इसे रख देते हैं साइड, और इस तरीके से फोक की हेल्प से हम इसे इस तरीके से प्रिक करके अच्छे से श्रेड कर लेंगे। इस तरीके से देख सकते हैं आप, अच्छे से श्रेड हो चुका है। आप चाहें तो फिंगर और थंब की हेल्प से भी इसको श्रेड कर सकते हैं। तो ले लेते हैं एक ओपन सा वॉक, जिसमें हमने सूप बनाना है। एक बड़ा सा पैन जिसमें हमने अच्छे से हमने सूप को चलाकर बना सकें। और डाल दिया है इसमें 1 टेबलस्पून मक्खन, और इसमें मक्खन के मेल्ट होते हमने जो श्रेड किया हुआ चिकन है वो ऐड कर दिया है। और इसे हल्का सा सौते करेंगे 2 से 3 मिनट। इसे कलर नहीं देना है, बस हल्का सा सौते करना है, क्योंकि ऑलरेडी बॉइल्ड है। तो बॉयल हल्का सा इसमें बस मक्खन की रम सी जाए। इसमें डाल दिया है 1 टीस्पून जिंजर बारीक कटी हुई, 1 टीस्पून गार्लिक, थोड़ी सी हमने डाली है बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, और थोड़ी सी डाली है हमने गाजर। तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग फ्रेंड्स आप इसमें कोई भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं, या फिर कॉर्न जो होते हैं वो भी ऐड कर सकते हैं, या सीजनल वेजिटेबल्स होती हैं वो भी ऐड कर सकते हैं। इन सभी को 2 से 3 मिनट सौते करने के बाद मैंने इसमें वो जो चिकन स्टॉक मैंने आपको बताया था, चिकन का पानी, वो इसमें ऐड कर दिया है। और इसमें अच्छे से एक बॉईल आने देंगे। और बॉईल आने के बाद हमने इसमें कुछ इंग्रेडिएंट्स ऐड करने हैं, जैसे कि मैंने 1 टेबलस्पून इसमें डाल दी है चिली सॉस, 1 टीस्पून डाली है सोया सॉस, 1 टेबलस्पून डाला है विनेगर, 1 टीस्पून डाला है चाट मसाला, 1 टीस्पून डाली है काली मिर्च पाउडर। और इन सभी को अच्छे से मिला देंगे अच्छे से। और इन सूप के साथ में ये जो चिकन स्टॉक और चिकन है पक रहा है, सभी मसालों के साथ मिला के पकने देंगे। साइड में हमने ले लिया है ये 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर, और इसमें पानी डालकर अच्छे से इसको इस तरीके से स्लैरी बना लेंगे। पानी मुझे कम लग रहा था, मैंने थोड़ा सा और डाल दिया। तो आप देख सकते हैं, अब इसे इस तरीके से चलाते हुए डालें, बिल्कुल भी हाथ रोकते हुए नहीं डालें फ्रेंड्स। अगर हमने रोकते हुए डाला तो नीचे तले पर ये जम जाएगा। तो इस तरीके से चलाते हुए डालें, तब तक ये थोड़ी देर में पकते पकते थोड़ा गाढ़ी हो जाएगा। और ये ले लिया मैंने 1 अंडा, इस तरीके से अच्छे से बीट कर लिया है। और बीट करने के बाद हमें इसे 2 से 3 बार में इस तरीके से ऐड करना है, वो भी चलाते चलाते, क्योंकि अगर हमने इसको एक साथ डाल दिया तो पूरा ये एग ना बंधा सा हो जाएगा। इसीलिए हमने इसे चलाते चलाते डालना है इस तरीके से, ताकि जो हमारा चिकन है वैसा ही हमारा ये एग भी हो जाए। और एग डालने के बाद भी हमें इसे अच्छे से चलाना है, पकाना है, ताकि एग जो है अच्छे से पक जाए, कच्चा ना रहे। और 1 आधा नींबू डाल दिया है मैंने इसमें इस तरीके से स्क्वीज करके फ्रेंड्स। और डाल दिया थोड़ा सा हरा धनिया। हम देख सकते हैं हरा धनिया डालने के बाद फ्रेंड्स इसका जो लुक है और भी ज्यादा टेम्पटिंग हो गया है, देखने में एकदम माउथ वाटरिंग। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कितना इजी और सिंपल हमने इस सूप को बनाकर तैयार कर लिया। आप देख सकते हैं, एक बार हल्का सा और चलाएंगे और फिर नाउ इट्स रेडी टू सर्व फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि कितना टेस्टी यामी सूप हमारा बनकर तैयार है। सर्दियों में आप चाहें तो इसे इवनिंग टी में भी ले सकते हैं, मॉर्निंग में भी ले सकते हैं। और सर्दियों में आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, नज़ला खांसी ज़ुकाम सब चीज़ों से ये निजात दिलाता है। तो आप देख सकते हैं
फ्रेंड्स, अगर आप डाइट कॉन्शियस हैं और अपनी डाइट में अगर इसको इन्वॉल्व करेंगे, अगर डाइट चार्ट में अगर आप इसको लेकर आते हैं तो आपको भी ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। तो फ्रेंड्स, आप तो अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए ये चिकन सूप ज़रूर से लें। आप देख सकते हैं कितना यम्मी, कितना टेस्टी बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स, स्प्रिंकल करेंगे थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा धनिया, थोड़ा सा नींबू और फिर उसके बाद थोड़ी सी अदरक के साथ हम इसको सर्व करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी इस रेसिपी को अपने किचन में अपनी फैमिली के लिए ज़रूर से ट्राई करें, अपनी फैमिली के लिए बनाएं, खाएं, खिलाएं और मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। चलती हूँ, मिलेंगे अगली किसी इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, शुभ खैर, रखिएगा अपना और अपने अपनों का ख्याल।